आज मैं आपको खांसी के बारे में बताने वाला हूँ, चाहे वो खुश्क खांसी हो या फिर बलगमी खांसी हो। दोनों का इलाज एक तरीके से बहुत कम आपने सुना होगा। हल्दी, मुलेठी, सौंफ ले लें और इसको पीस लें। पीसने के बाद आधी आधी चमची सुबह, दोपहर, शाम गर्म दूध से ले लिया करें। चुटकियों में आपकी खांसी भी गायब हो जाएगी और इसके और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं।